प्रोसेस इतना आसान होता है। अगर ये ज़्यादा टाइम नहीं हो तो देखो यूँ खोला और यूँ पकड़ के खींचते हैं, जो प्यार से निकलता है। लेकिन पेचकस से बढ़िया ये जाम हो निकला, ताकि आप लोगों की गाड़ी में अगर जाम हो तो आप लोग भी उस तरीके से निकाल सकें। तो दोस्तों ये देखो गाड़ी को हम टेस्ट ड्राइव पे ले आए हैं। अब आपको देखो 40 की स्पीड में देखो इसमें एक आवाज़ आ रही होगी आपको, हूँ बहुत तेज। सुनो आप लोग भी वीडियो में, और जैसे मैं स्पीड बढ़ाऊंगा बहुत तेज हो जाएगी वो आवाज़, देखना। ये देखो मतलब इतनी भयंकर आवाज़ आ रही है दोस्तों, बहुत भयंकर। भाई मेरे साथ बैठे हुए हैं, कितनी भयंकर आ रही है आवाज़, बहुत भयंकर। ये देखो आप लोग भी सुन सकते हैं। ये देखो अब एक चीज़ और दिखाता हूँ। देखो ये आवाज़ है ना, अब जैसे मैं देखो गाड़ी न्यूट्रल कर दी मैंने, फिर भी आ रही है बहुत भयंकर। देखो गाड़ी चल रही है फ्री। अब इससे क्या साबित हो रहा है दोस्तों, ये आवाज़ क्या में है कि ये आवाज़ है व्हील के बेरिंग में। सिंपल सी बात के न्यूट्रल करने पर भी, यानी गियर का लोड अपन ने हटा दिया, सब कुछ हटा दिया, तो अब भी आवाज़ आ रही है ना गाड़ी गुड़कने पे, तो समझ लो व्हील के बेरिंग की आवाज़ है। तो चलो देखो खोलते हैं और आपको दिखाता हूँ देखो किस तरीके व्हील के बेरिंग की आवाज़ मेटी जाती है। और पहले चेक करेंगे जेक लगा करके एक एक को कौन से में से आ रही है। तो चलो चलते हैं दुकान पे। तो चलो देखो दोस्तों बेरिंग खोला जा रहा है। तो सबसे पहले टायर खोला जाएगा। तो भाई टायर खोल रहा है, खोलने तो फिर आपको दिखाता हूँ तो कितना छोटा प्रोसेस होता है। इतना ईजी है कि घर पर भी डाल सकते हो, बहुत ईजी। तो देखो दोस्तों, तो जब अपन टायर खोल ले उसके बाद में कटोरी है, इसको निकालनी पड़ती है। ये देखो इसके बगल में पेच का हल्का सा मारना पड़ता है। देखो फिर ये चौड़ी हो जाती है। जैसे भाई निकाल रहा है आराम से। ये कटोरी निकल गई। फिर इसमें एक 30 नंबर नट है, उसे खोलना है। ये थोड़ा टाइट आता है इसलिए 30 नंबर नट आता है, इसे खोलना। ये देखो ये खोल दिया। बहुत इजी है दोस्तों, बहुत इजी। चलो खोलने देते हैं भाई को पूरा नट। तो देखो दोस्तों चकनट खोलने के बाद में भाई ने उधर की साइड में पेच कर लगा लिया। मैं दिखा देता हूँ है ना। अब यहाँ पर लगाने के बाद में हल्की हल्की चोट मार रहा है भाई। देखो धीरे धीरे बाहर आ रहा है। देखो वैसे तो हम पूलर से भी निकाल सकते हैं, लेकिन पूलर आपके पास होगा नहीं, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि भाई इस तरीके से काट सकते हैं आराम से, मतलब चोट मार मार के हल्की हल्की। ये देखो काफ़ी बाहर आ गया दोस्तों, ताकि आप लोग अगर घर पे डालो तो इस तरह ईजीली डाल सको। तो दोस्तों देखो निकाल, देखो अब ये जो निकला है ना, ये टाइट क्यों निकला है, खींच ले जोर से ना। अब पता है टाइट क्यों निकला है, क्योंकि ये देखो आपको दिखा दो। देखो इस पर धारियाँ आ गई। अब ये जो किनोर है ना, ये यहाँ से तो अंदर से लेदर से घिस के थोड़ा अंदर बैठ गया। ये किनोर क्या मोटी हो जाती ना, तो ये लेदर यहाँ से पकड़ने लग जाता है, इसलिए पेच कर लगा के निकालना पड़ता है। कभी कभार ऐसा होता है कि नॉर्मल हाथ से खींचते हैं। जैसे देखो ये रेगमाल पे इस पर क्लियर हो जाएगा ना, तो ये बिल्कुल प्यार से घुसेगा और प्यार से निकलेगा। तो ये धारी मोटी होने की वजह से ये लेदर के अंडे लग जाती है, इसलिए टाइट हो जाता है। तो इस तरीके पेच कर लगा कर हल्की हल्की वाइब्रेट कर करके निकाल भी सकते हैं। तो चलो अब बेरिंग निकालते हैं। देखो बेरिंग बिल्कुल ख़त्म है। ये देखो काउंटर के लिए मोटी, जब बेटा ठोक के ही निकालना, प्रेस पर नहीं, है ना, सबको दिखाना। तो दोस्तों देखो ये है, ये इसमें लॉक थी जो भाई ने निकाल दी। या आउटर प्लास से यूँ पकड़ के ये चौड़ी करके इसके निकाल देते हैं, यानी दबा करके इसको। ये देखो ये निकाल दी। तो ये भी एक आउटर प्लास से निकलती है बस, और कुछ नहीं है। चलो इसे निकालते हैं। अब हथौड़ियों से ठोक ठोक के निकालेंगे। प्रेस पे 2 मिनट में निकल जाएगा, लेकिन हथौड़ियों से निकाल रहे हैं हम, ताकि आप लोगों को पता चले भाई कैसे निकलता है। मतलब प्रेस से तो देखो 1 सेकंड में निकल जाएगा और 1 सेकंड में ठुक जाएगा। तो दोस्तों देखो इस तरीके के नीचे, देखो रुको, देखो इस तरीके के नीचे इसके ये लगानी है और इस पर चोट मारनी है बस। देखो ये भाई निकाल देगा। अभी 2 या 3 चोट में निकल जाएगा, बस 2-4 चोट में, मतलब बस निकलने वाला। धीरे धीरे मार सब है ना, हाथ पे लग जाएगी। मार मार सीधा रख, मार हथौड़ी ठोका। बस हटाओ। तो ये देखो दोस्तों बेरिंग निकल चुका है, और ये रहा पुराना बेरिंग। ये देखो, तो ये रहा। इसमें कौन सी कंपनी का निकला है, देखो ये ओरिजिनल बेरिंग है गाड़ी के साथ का। ये देखो फैक कंपनी का, मतलब ये लिख रहा है इस पर फैक। ये देखो मैं दिखा देता हूँ और क्लियर करके।
अरे हैं ये लिख रहा फेक, तब हम इसमें फेक कंपनी का डालेंगे। चलो बेरिंग ले आओ एक। तो देखो दोस्तों, जिस कंपनी का निकला है उसी कंपनी का हमने इसमें मंगवाया। ये देखो ये भी है, ये भी रहा फेक। ये देखो फेक कंपनी ये लिख रही। ये देखो गौर से देख लो और दिखा देता हूँ क्लियर करके। ये देखो फेक, यानी जो इसमें निकला है वही कंपनी का हम डाल रहे हैं। ये देखो, तो चलो ठोको। अब देखो फिर उसके बाद ठोकने का तरीका है, पहले हल्का यूँ लिखा के हल्की हल्की चोट से पहले बिठा लो इसको। ये देखो भाई ने हल्की हल्की चोट से बिठा लिया। अब इसे ऐसे ही हल्की हल्की चोट मारते मारते पूरा बिठा देना है बस। फिर लास्ट में थोड़ी तेज चोट मारनी है और कुछ नहीं, ये हो जाएगा फिर। तो चलो मारने देते हैं भाई को हल्की हल्की चोट। लास्ट में बीच में चोट मारनी है बस। ये आ गया लोक का खाचा, भी बैठ गया पूरा। अब लोक लगानी है बस। लोक, तो चलो अब फिट करो। तो एक मार लगा लो पहले यहाँ पे, ताकि ये बैठती टाइम आसान हो जाए ना। एक मिनट है, गिरी सीरीज को नोवा करें, इनमें डायरेक्ट चेंज हो। तो देखो दिखाओ, ये देखो ये किन्नौर साफ़ की है ना, ये किन्नौर, इसका देखो क्या फ़ायदा, देखो कितना आसानी से जाएगा। ये देखो ये किन्नौर एक मार लगा कर साफ़ करने से ये फ़ायदा है। इसको यूँ लिया और यूँ किया और ये देखो कितने प्यार से गया। और देखो निकालने का भी प्रोसेस इतना आसान होता है। अगर ये ज़्यादा टाइम नहीं हो तो देखो यूँ खोला और यूँ पकड़ के खींचते हैं, जो प्यार से निकलता है। लेकिन पेचकस से बढ़िया ये जाम हो निकला, ताकि आप लोगों की गाड़ी में अगर जाम हो तो आप लोग भी उस तरीके से निकाल सकें। ये देखो अभी ये इतने प्यार से बैठ गया, अब कोई दिक्कत नहीं है, वो चकने लगा दो बस। इतना यानी ईजी होता है। देखो ये इसका बेरिंग चेंज हो चुका है। अब इसकी आवाज़ बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी। तो चलो ये चकनट कसना है बस। देखो कितना छोटा प्रोसेस है। ये देखो कस दो पूरा कंप्लीट। ये देखो चलो अब बाइक को टाइट करने देते हैं। कर दो टाइट। इसको फुल टाइट करना होता है बहुत। बस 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 बस। देखो अब टाइट करने के बाद में इसको जो कट है ना, ये कट इसमें लॉक करना पड़ता है। देखो चकनट की जो ऊपर की लकीर होती है ना, उसको लॉक करने की बात होती है। देखो ये बस ये लॉक करना है इसको। ये लॉक हो गया, ताकि अब ये लूज नहीं हो पाएगा, खुलेगा नहीं दोबारा। ये देखो ये सीज हो गया, मतलब इसी में लॉक हो गया है बस। अब ये कटोरी है जो ऊपर की, ये देखो ये कटोरी लगा दो, फिर टायर कस देना। कटोरी लगाना भी देखो कितना ईजी है। यूँ किया, इसमें चोट मारी, तो ये फिट हो गया, कंप्लीट हो गया व्हील। और इस तरीके से बेरिंग चेंज होता है। तो चलो अब चला के दिखाता हूँ आपको टायर लगाने के बाद में आवाज़ इसकी। तो ये देखिए दोस्तों, गाड़ी हम ले आए हैं ट्रायल लेने के लिए। तो ट्रैफिक है, रुको आगे चलते हैं पहले। तो दोस्तों देखो गाड़ी की स्पीड अभी देखो वही 40, कोई आवाज़ नहीं। और ये देखो खूब बढ़िया गाड़ी चल रही है। और स्पीड देखो खूब ऊपर जा रही है, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही अभी। ये देखो गाड़ी बिल्कुल कीप क्वाइट साइलेंट, मतलब सिर्फ एक बेरिंग डला है। ये देखो खूब बढ़िया स्पीड है। मतलब 40 से हल्की सी भी ऊपर जा रही थी पहले, 40 पर भी बहुत तेज आवाज़ थी, और 40 से ऊपर जाते ही तो बहुत भयंकर आवाज़ हो गई थी। अब ये देखो सिर्फ एक बेरिंग डला है। और जो मैंने ये मेथड किया है ना, उस मेथड के जरिए आप खुद घर पर डाल सकते हो, अगर आप डालना चाहते हो तो। इसीलिए मैंने वीडियो डाला है, ताकि अगर आप लोगों की गाड़ी में ऐसी कोई प्रॉब्लम हो तो आप जो कंपनी का आपकी गाड़ी में निकलता है ना, वही कंपनी का आप खुद खरीदो और आप खुद डालो। ये देखो अब गाड़ी में देखो 40 के आप तो आराम से, ये देखो 60 चल गई, लेकिन गाड़ी बिल्कुल कीप क्वाइट है, कोई आवाज़ नहीं। और सिर्फ देखो अब एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, देखो कि जैसे मान लीजिए अब इस गाड़ी में एक बेरिंग खराब था तो मैंने एक ही चेंज किया है। ऐसा नहीं है कि भैया बस आपके साथ पता क्या हो जाता है, जैसे आपका एक बेरिंग की आवाज़ आ रही तो आपको भी बोल दिया जाता है इसके भैया बेरिंग डलेंगे चारों, जब जाकर कीप क्वाइट होगी। तो एक चीज़ मैं बता दूं, देखो ये जो बेरिंग आते हैं ना, पहले आते थे जिनमें गिरीस हो जाता था बेरिंग में, पर इन बेरिंगों में क्या गिरीस होने का काम नहीं है, सीधा बेरिंग नए डलते हैं, क्योंकि ये सील पैक आते हैं। अब जैसे सिंगल बेरिंग खराब हो गया, बाकी का ठीक है, वो पता क्या होता है, वो इसलिए होता है जैसे कोई बेरिंग जिसके अंदर मिट्टी चल जाए, अपन कीचड़ में गाड़ी निकालते हैं तो कीचड़ चल जाता है ना, उससे वो जल्दी खराब हो जाता है। वरना ऐसा कोई नहीं है कभी एक साथ चारों डालना ही बढ़िया है। देखो बेरिंगों की इनकी कैपेसिटी आती है 1-1 लाख 1.5 लाख किलोमीटर चल जाते हैं आराम से ये बेरिंग।
कई बार तो ज़्यादा भी चले हुए देखे मैंने। तो ये नहीं है कि एक ख़राब होया तो चारों ही चेंज करो भाई, अगर एक ख़राब होया तो आप एक भी चेंज कर सकते हो, क्योंकि दूसरा बेरिंग कब ख़राब होएगा कब ख़त्म होएगा किसी को नहीं पता। क्योंकि ये मान के चलिए जब तक उसमें कोई डस्ट वगैरह नहीं जाएगी या उसका ग्रीस नहीं सूखेगा जब तक वो ख़राब नहीं होता है। तो चलो ये देखो आवाज़ बिल्कुल कीप क्वाइट हो गई है। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो और वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आप अपनी गाड़ी में बेरिंग घर पर डालना चाहते हो तो जो मैंने मेथड दिखाया उस तरीके से आप डाल सकते हो, और काफ़ी इजी प्रोसेस है, ज़्यादा कोई लंबा टाइम नहीं लगता और ज़्यादा कोई कॉस्टली काम नहीं है। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई हो और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो जो ऐसी कोई ना कोई मैकेनिकल होगी जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी। और ये वीडियो मैंने अपने एक मैकेनिक भाई हैं जो अभी काम सीख रहे हैं, मतलब 2-3 भाई है जो मेरे को कमेंट करते रहते हैं, उनकी वजह से डाला है ताकि उनको पता लगे भाई। उन्होंने बोला भाई पीछे का बेरिंग डालने में कितना बड़ा प्रोसेस है, इसलिए मैंने वीडियो डाल रहा हूँ। तो चलो वो भाई भी देख लेंगे आराम से और कमेंट ज़रूर करेंगे वो भाई। चलो चलते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो।